Thank you.
Mukang kuru di bacaan, bangku pramitigrin, jekru bata mangbandi, si guru trindarini, Paramananda Madhava, Paramananda hi Madhava, Baduga ruchi makaranda. Kari veda kadora ringona bandhavela Kari kari veda kadora Seca kadoran kapayare Manamora unirandare Oh, dear, oh,
Krishna boli jau dima Motevo dharanadada Motevo dharanadada Motevo dharanadada Motevo Om namo bhagavate vasudevaya Om namo bhagavate vasudevaya Om namo bhagavate vasudevaya Hare Krishna, Upastha Bhakta Sajan Vanda Matra Vanda Apan Mahamu Adhi Amarai Gundicha Jatra Ra Chutya Divasare Chutya Chutya Adhi Baru Arambhala Baru Tera Chutya Pandar Aji Chutya Divasare Apan Mahamu Amarai Bhaago Kathaku Swagat Jana Jauchi Adhi Ra Prasang Hoche Yudhishthira Maharaj Yudhishthira Maharaj bicara, itu asal lagi sih kan gini, nah Yudhishthira Maharaj bicara, apa yang semuanya jadi cinta, apa yang kau nggak ingin? Udah thara kata aku tuh lah, jadi bagus kata kara asli le kata gaya bayi, Mahabharat bicara, jadi si bocah le Mahabharat bicara, ketujuh orang jadi cinta, jadi jauh mana sih le, semuanya hati dekli kami jadi cinta, nah semuanya jadi cinta, gua kau nggak ingin pergi. Tak baru terus ya asli, pertama Mahabharat itu kita jangan jadi sendiri, nak kei jangan, demo kau nggak? Jadi, aku udah sujud mila, ini kata, emberi rohiji, aku jadi lihat mandor, sih kata, Bhagavatam kata, Narada puni kau itu le, Brahman terus sunigri, si Vyasa juga mau kau itu le, Bhagavatam, emu Vyasa juga tangkar putra, Sukadeva Goswami kau itu le. Ewa Sukadeva Goswami jatuhnya kosong di, kudi, amar jo Sukartal Raja Ganga Nadi Tatre, 60,000 manusia sedih apa sih sedih macam, Narada Muni Raja sendi, Vyasa juga Raja sendi. Ewa sih jatuhnya sunu sendi Bhagavat kotha, sih sunu sendi itu kuba selai kotha, kiri kotha, kiri nanti suni nanti lah beri lagu sendi. Ah, suka cara mibab, beli kuah jadi. Agar usah suni nanti, Karena ini yang sih Bhagawan kata transcendental literature, Bhagawan dibiya kata ini beri lagi sih, semua nitya nutam, jual Bhagawan semua nitya nutam, sih beri Bhagawan kata kata nitya nutam. Jadi hari ini amar kapitra itu Dharma Raj itu Vishnu kaya bayi, Dharma Raj itu Yudhishthira Maharaj, Dharma Raj itu putra. Kendo, ini dharma, jauh kau samer bahajauji, na jauh samer dharma rapatan hujji. Abi manusia jani tibe, jurai cih, carut juga rai cih, satya, pratya, dhapar, kadi, satya juga re, jurai cih, dharma raparipad surakhita thila, dharma raparipad surakhita thila, dharma raparipad bisare apan sob jani tibe, tenu, ame kali koi dewa. Tapah, saucha, daya, satya, iti pada kute kuta. Ia uji dharma tari pada tapasya, saucha, daya, evong satya. Ini dharma tari pada. Satya juga re, dharma tari pada surakhita tila. Kita asta-asta, ini bhautika jagat ebali raichi, tar sabule dharma grani hoji. Jadi, guti-guti juga ada perubahan re, guti-guti pada nasta heka jagalah dharma kara. Jadi, itu ada kali juga asila, kali juga guti pada rohila dharma ra, seuti satya. Kabar sasan uti, itu ada kita lihat brusava, itu sih dharma raj. Dharma rupere brusava rupere dharma sedi upasthiti le, pada ike na, guti pada se upasthiti mani ganda mana itu le, guti pada. Utepada kahile, itu yang pacar cile.
apaan itu obat tak kia kalau itu kita rayji, amar kami baru tujuh tidak, ini dharma pertama glani rayji, ini pada nostra rayji, buti pada rayji, semuanya asta-asta nostra hawa, jadi dikilai itu kali pertama sih pada juga agak kurji, satya juga rayji, satya juga agak kurji, jadi ini kali bahaya adharma glani hujat samai re, kami dharma besar kata kurji, amar ini dharma anusthan. धार्मिक अनुष्ठान विभिन्न प्रकार धार्मिक अनुष्ठान रहिछि किंतु अथराइज्ड अनुष्ठान ये जो अनुमोदित संप्रदाय है हैं पद्म पुराण रे वर्णन करे जाइछि शिव जी कोसंति पार्वती को अथवा कड़ो भविष्य चतुर संप्रदाय ना श्री ब्रह्म रुद्र सनकह वैष्णवा कृति भावन कलि युग रे चारुटी अनुमोदित संप्रदाय रहिछन्ति जे कि धर्म विषय रे प्रचार करिबा धर्म विषय रे कथा कहिबे धार्मिक अनुष्ठान मान सब ये अथराइज अथराइज कहले अनुमोदित संप्रदाय ए माने धर्म के धर्म से तत्वं हित गुहाया हमें धर्मराज कथा कहिबा धर्मराज मध्य धर्म विषय जानि पर नथिले ए कोन कहिबा धर्म कथा है इसलिए कहा जाए धर्म से तत्व हित गुहाया युधिष्ठिर महाराज युद्ध धर्मराज किंतु से मध्य जानी पारना धर्म तत्व ये आश्चर्य कथा धर्म तत्व हित गुहाया ये हम पे शिक्षा में जान सुनते हम कहिबा कि कृति कथा युधिष्ठिर महाराज कथा तनो युधिष्ठिर महाराज जो आविर्भाव तांकर हेतिला युधिष्ठिर महाराज अपन जानी थे पांडु पांडु से अभिशप्त हेतिले पांडु जत अभिशप्त हेतिले कारण जने ऋषि थिले किंडन ऋषि तांकर पत्नी को सहित गोटे हरिण रूप रे तल संग करथिले पांडु महाराज के समग्र पृथ्वी रो विजय लाभ करथिले पृथ्वी रो समस्त देश ऊपर विजय लाभ करथिले तेणु सीए शक्ति थिला शक्ति कौन शब्द भेदी बाण सी मारे जो थी मृत्यु होता किंडन ऋषि तेणु सी अभिशाप देते आम जो पत्नी संग कर तुम्हें मत हत्या कल तुम्हें पत्नी संग कला समय तुम मृत्युवरण कर जो अभिशाप देते तेणु पांडुकर जो रही पत्नी कुंतीदेवी संग कर एवं ता द्वितीय पत्नी होती माद्री तेणु यही भाव में जो पांडुकर मुहूर्त मन दुख था समग्र पृथ्वी सम्राट कि उत्तराधिकारी कहीं ना तेणु ये सब कथ रही मैंने सब वन को जाइए से सब विभिन्न मुनि ऋषि मैंने साधु मान सब आशीर्वाद करते सब कथ रही महाभारत विस्तार भाव वर्णना कर किंतु आम ये कहवा जो पांडु महाराज जान लें प्रकृत में कुंतीदेवी शक्ति रही सी विभिन्न देवता मान को आह्वान करेंगे सी तेणु कहले तुम्हें धर्मराज को आह्वान कर तेणु धर्मराज कहले प्रभुपाद महाराज धर्म भी जन आज जन देवता अच्छा आप जानते दक्षिण जो षाठी कन्या रही भितर षोल जन कन्या बहुत करते धर्म को धर्म एवं से कन्या भितर जनक नाम हूँ मूर्ति एवं धर्म एवं मूर्ति का पुत्र होती नर नारायण जे कि अर्जुन एवं कृष्ण जो भगवान आसी समय शरीर आश्रय नहीं नर नारायण कहते हैं योगी कृष्ण एवं अर्जुन नर नारायण अवतार तेणु ये रही कि धर्मराज कह जमराज प्रभुपाद महाराज कहते धर्मराज कहे ये जमराज धर्म से जो रही विचार करमर बहुत गहर तत्व रही धर्मराज ये धर्म विषय संज्ञा देते धर्मराज आम एत आलोचना करवा ना कारण सीमित समय रे आम खाली कहवा ये धर्म विषय कहवा युधिष्ठिर महाराज धर्मराज तेणु ये जो रही धर्मराज विषय धर्मराज निजे कही भागवत षष्ठ स्कंध रे तृतीय अध्याय रे दूत मान से कही धर्म तो साक्षात भगवत प्रणीतम ना वे विदुरुषयो ना कि देवा धर्म कहले केवल भगवान जहाँ को प्रणयन करेंगे सी हूँ धर्म
ऋषि देवता अन्य माने कहीं जन विद्याधर चारण कहीं जन पर ऋषि दो मुख्य असुर मनुष्य तो दोनों विद्याधर चारण दे इमान कथा कौन कहिला माने असुना है ये रे लिस्ट रे असुना है इमान के नव विदु ऋषि ना भी देगा ऋषि मान मते जानि पड़ते धर्म तत्व बहुत गभीर तत्व रही थी तेणु जाऊ यही भाव में कुंती देवी जिते प्रथम ये धर्मराज को आह्वान करते जो संजीव प्राप्त होते जो मंत्र सम्मोहन मंत्र सम्मोहन मंत्र रही जहाँ पाठ कले जो मोहित रही तेणु ये दुर्वासा ठारे वर प्राप्त होते तेणु सी धर्मराज को जोबले मंत्र पाठ कले धर्मराज आसिले एवं धर्मराज युधिष्ठिर महाराज युधिष्ठिर महाराज धर्मराज विषय आम कथा कह आविर्भाव आम कथ आरंभ कर अंतिम समय पर्यंत खूब कम समय भर कह तेणु जो आसवे धर्मराज युधिष्ठिर महाराज जो जन्म हेले से समय आकाशवाणी है महाभारत वर्णना कर आकाशवाणी है ये जड़े धार्मिक व्यक्ति हे धर्म को स्थापन करेंगे धार्मिक व्यक्ति धर्मराज तेणु पृथ्वीर इतिहास दुई प्रसिद्ध राजा अच्छा दुई प्रसिद्ध राजा दुई प्रसिद्ध वंश रही गोटे सूर्य वंश एवं गोटे चंद्र वंश ये दुईट जाक वंश एक समय आसी एक समय आरंभ हो किंतु भागवत वर्णना कर नवस्कंधे कौन ईशान कथा प्रथम सूर्य वंश विषय कहुपर चंद्र वंश विषय कहु दुईट जाक वंश एक समय आसे ब्रह्मांड आसु सूर्य वंश में जो राजा आस भगवान रामचंद्र स्वयं भगवान राजा आते से देखिए से ही समय राज्य शासन कि धार्मिक अनुसार धर्म नीति अनुसार राज्य शासन होता प्रसिद्ध ये राज्य रही राम राज्य वर्तमान सब समझ भारी हो राम राज्य राम राज्यटा कि आलोचना करना तेणु से ही भाव कृष्ण राज्य ये युधिष्ठिर महाराज स्थापित हेले राजा हेले ये हूँ कृष्णक राज्य भागवत पत्र दशम अध्याय विषय वर्णना युधिष्ठिर महाराज कथा कह तेणु यही भाव में जिते आसिले गोटे वर्ष पर जन्म हेले पवनदेव सम्मान करी तृतीय वर्ष सब आकाशवाणी होता ये बढ़ी हे ये बढ़ी हे ये बढ़ी हे अर्जुन आसिले इंद्र आसिले अर्जुन एवं तापर आसिले माद्री दुई जन संतान एक समय जहाँ थे नकुल सहदेव पांडव पांच जन भागवत वर्णना कर परीक्षितोर्थ राज से जन्म कर्म बिलावनम संस्थान से पांडु पुत्राणाम बक्षे कृष्ण कथोदय प्रथम स्कंद सप्तम अध्याय सुत गोस्वामी कौन परीक्षित नैमिषारण्य ऋषि मान 88,000 ऋषि मान को परीक्षित मान कथा भक्त कथा आमर ये गुंडीचा मंदिर से भक्त कथा कह तेणु ये प्रसंगे आम युधिष्ठिर महाराज कथा कह मत गोटे वर्ष ते मुझे पांडु कौन परीक्षित महाराज विषय कही परीक्षित महाराज कथा प्रथम स्कंद आरंभ कर द्वादश स्कंद पर्यंत रही ए वर्ष मत सुजोग मिलता युधिष्ठिर महाराज विषय कहवापी जहाँ आम तो बुला रोचु कि कौन सी स्वभाव मानने भगवान व्यवस्था आमको सुजोग मिलला कथा कहवापी तेणु ये जो रही पांडव पांच भाई ये भाव में गोटे थर जोबले पांडुकर पत्नी माधुरी संग करने चाहिए ये कामर प्रभाव यह रही बहुत बड़ बड़ कथा रही आम कैसे कह विषय काम प्रभाव कहीं मुक्त नुहति केवल भगवान नारायण को छाड़देले आउ कहीं कामर प्रभाव मुक्त नुहति भौतिक जगत यह रही एमती ब्रह्मा मध्य कामर प्रभाव प्रभावित कन्या सरस्वती प्रति धावित होते भौतिक जगत मैथुनाड़ भागवत वर्णना कर पंचम स्कंद पंचम अध्याय ऋषभदेव भगवान को जन अवता से कौन ये भौतिक जगत हूँ मैथुनाड़ मैथुनागार यदान पश्यंती अजथा गुणेहा अजदाना पश्यंती अजथ आम से श्लोक कह नहीं मैथुनागार मैथुनागार समस्त रही
तेणु एटी कामन प्रभाव रही तेणु जहाँ भी हो यह भाव में से जो पत्नी संग कले मृत्युवरण कले तेणु तापर पुत्र मैंने पांडव पांच भाई यू माधुरी चाहते कुंती चाहूल पत्नी स्वामी सहित सती हाँपाई किंतु माधुरी कहे ना तुम्हें तुम्हारा पुत्र मो पुत्र भितर कौन से भेद करना कि मोर भेद रही माँ का पांडवास चाहिए तेणु तुम्हें कहीं से माधुरी स्वामी सहित सती होते तेणु सब पांडव मैंने आँचीगले हस्तिनापुर बनुरु आस हस्तिनापुर राज्य को आसिले तेणु यही समय आपने जानते पांडव मान विरोधे कि भाव चक्रांत होता चक्रांत होता तेणु पिला दिन भीम को हत्या करने विष लोट देते एवं विभिन्न प्रकार चक्रांत करतीम नहींक रखिथे कौटी लक्षागृह बारणावर्त जहाँ वाराणसी बर्तमान वाराणसी बारणावर्त ऋतुराज महाराज कहले युधिष्ठिर देख तुम्हें पांच पुत्र तुम पांच भाई आम शहे भाई आम अच्छा पुत्र मैंने एम भर कंजेस्टेड हो ठीक भाव में तुम उपयुक्त तुम रही पार ना तुम्हें गोटे बहुत बड़ा सुंदर प्रसाद तैयारी करदे प्रसाद तैयारी कर वाराणावर्त राज प्रसाद करदे तुम्हें से राजपुत्र से रुह यह भाव में कहीं पठेदे भागवत तृतीय स्कंद द्वितीय अध्याय वर्णना कराई यदा तो राजा सुसुतान साधुन कृष्णन धर्मेण विनयस्त दृष्टि नौतानी पुरुषा विनष्ट दृष्टि जितेबले धृतराष्ट्र महाराज कहले युधिष्ठिर महाराज से स्वीकार कले यदा तो राजा सुसुतान साधुन कृष्णन अधर्मेण विनष्ट दृष्टि निज पुत्र मानू सह पुत्र मानू अधर्म पालन करुले ये धर्मराज ये अधर्मराज धर्म सहित अधर्म रही सैड बै सैड भौतिक जगत से जितेबाला धर्म पाद कमीज अधर्म पाद बढ़ी धर्म अधर्म सब फाइटिंग चलते भौतिक जगत से भाव में अधर्म चारिपाद रही जीवतम पान स्त्री सुना जो अधर्मस्थ दुर्विधा जो भाई भाव धर्म चारिपाद रही अधर्म चारिपाद रही कौरव मैंने रिप्रेजेंट कर अधर्म को पांडव मैंने रिप्रेजेंट कर धर्म को तेणु ये भागवत तृतीय स्कंद द्वितीय अध्याय एक कौन उद्धव विद्रोह कौन जदा तो राजा सुसुतान असाधु एम सब असाधु उष्णन अधर्मेण विनष्ट दृष्टि धृतराष्ट्र महाराज केवल चक्षु चली जाइए ता नुह तर अंतर्चक्षु नष्ट हो जाता एवं सीजे कौन अज्ञान सब करते नुह महामहा विद्वान व्यक्ति मैंने सब रही थे सब धार्मिक व्यक्ति मैंने महाजन मान सब रही भीष्मदेव रही थे महाजन विदुर ये जन महाजन जमराज ये महाजन एवं विभिन्न ऋषि मान सब आसिकी से सब ज्ञान करते विदुर सब विदुर नीति रही सब दौ कि तथा शुणु नी कृष्ण नधर्मेण विनष्ट दृष्टि कौन जिते कौन कले ना प्रवेश लक्षा भवन दधा ताकि हत्या करदे कह तृतीय स्कंद द्वितीय अध्याय श्रोकुटी अच्छा दादा भातु जरिष्ठ से सुतान विबंधुन जबिष्ट से कहले कनिष्ठ भाता बाणुक पुत्र मान को विबंधु पिता मृत्युवरण करथापि पालन करने परे लक्षा भवन रखिकी ददाह जाड़ीदे कहगला उद्धव कौशन जाड़ीदे यदि से जड़ी ना कि जो अटेम्प्ट मर्डर पर जड़े कौन मर्डर कले जहाँ दोष अटेम्प्ट मर्डर मत से दोष तेणु यही भाव में ये उद्धव कौन एक ददा जाड़ीदे एक बहुत कथ रही बहुत संक्षेप कथ कह तेणु यही भाव एमती कि कौन भीष्मदेव द्रोणाचार्य सब क्रंदन कले आपने कथा जानते कौन आगे विस्तार भाव वर्णना करी तथा कहीदे
ପ୍ରସଙ୍ଗକ୍ରମେ ଯେ ରହିଥିଲେ ରକ୍ଷା ଭବନରେ ଯେତେବେଳେ ମହାଭାରତରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ଯେତେବେଳେ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର କହିଲେ ସେତେବେଳେ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ବିଦୁର ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜଙ୍କୁ ମ୍ଲେଚ୍ଛ ଭାଷାରେ କଥା କହିଲେ। ଏଥିରୁ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଅନେକ ଭାଷା ସେ ଜାଣନ୍ତି, ତେଣୁ ମ୍ଲେଚ୍ଛ ଭାଷାରେ କହିଲେ ଏଭଳି ଭାବରେ ଅନ୍ୟମାନେ କେହି ବୁଝିପାରିଲେ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ବୁଝିଲେ। ତୁମକୁ ଯେଉଁ ପଠାଯାଉଛି ସେ ସମୟରେ ଇଂରାଜୀରେ ସେଇଟା ରହିଛି ମଧ୍ୟ, ୱାନ୍ ହୁ ନୋଜ୍ ଦେର୍ ଆର୍ ସାର୍ପ ୱିପନ୍ସ କେପେବୁଲ୍ ଅଫ୍ କଟିଂ ଦ ବଡ଼ି ଅଲ୍ଦୋ ନଟ୍ ମେଡ୍ ଅଫ୍ ମେଟାଲ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଞ୍ଜିଓର୍ଡ ବାଇ ଦେମ୍। ଏସବୁ ସାଙ୍କେତିକ ଭାଷାରେ କହିଲେ, ଇଂରାଜୀ ଭାଷାରେ କହିଲେ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ଅନ୍ୟମାନେ କେହି ବୁଝିପାରିଲେ ନାହିଁ। ଆମେ ଯଦି ତେଲୁଗୁ ଆଉ ଶିଖି ଥାଇପାରନ୍ତୁ ଭକ୍ତ, ବା ଯଦି ଫ୍ରାନ୍ସ ଭାଷାରେ ପ୍ୟାରିସ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ଭାଷାରେ ଆମେ କହିବା କେତେ ଜଣ ବୁଝିବେ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥ ବଳ ସୁଧା ମହାରାଣୀ କି କେତେ ପ୍ରକାର ଭାଷା ରହିଛି, ଭୌତିକ ଜଗତରେ କେତେ ପ୍ରକାର ଭାଷା ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ଭାଷାର ଜନନୀ ହେଉଛନ୍ତି ଦେବନାଗରୀ ସଂସ୍କୃତ ଭାଷା। ଆମର ଏଇ ସଂସ୍କୃତ ଭାଷାର କଥା ଚାଲିଛନ୍ତି ଭାଗବତ, ସଂସ୍କୃତ ଭାଷା ଇଏ ହେଉଛି, ଏ ଭାଷା ସହିତ କୌଣସି ଭାଷା ସମାନ ହୋଇପାରିବ ନାହିଁ। ଯାହା ହଉ, ତେଣୁ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ କହିଲେ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ସେ କଥାକୁ ବୁଝିଲେ, ଅନ୍ୟମାନେ କେହି ବୁଝିପାରିଲେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ପାଖାପାଖି ରହିକରି ତାପରେ ସେ କ'ଣ କଲେ, ସବୁଦିନ ରାତ୍ରିରେ ଜଣେ ଜଣେ କି ରହୁଥିଲେ, ନିଦ୍ରା ଯାଉନଥିଲେ, ଜଣେ ଜଣେ ଜଗୁଥିଲେ। ସେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆକୁ ହତ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ଉଦ୍ୟମ କରାଯାଉଛି ଲକ୍ଷା ଭବନରେ, ତେଣୁ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ବିଦୁର ଗୋଟେ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ତିଆରି କରିଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ତାପରେ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ କହିଲେ, ଆମେ ଆଉ କେତେ ରହିବା, ସେମାନେ କାହିଁ ଜାଳିବେ, ଆମେ ନିଜେ ଜାଳିଦେବା କହିକରି ଗୋଟେ ବିରାଟ ଭୋଜିର ବ୍ୟବସ୍ଥା କଲେ। ବିରାଟ ଭୋଜି ହେଲା, ବାରଣାସୀର ଯେଉଁମାନେ ଲୋକମାନେ ଥିଲେ ବହୁତ ଆନନ୍ଦରେ ସେ ପ୍ରସାଦ ସବୁ ଗ୍ରହଣ କଲେ। ତାଙ୍କର କେତେ ଭାଗ୍ୟ ଦେଖନ୍ତୁ, ପାଣ୍ଡବମାନ ଭଳି ଭକ୍ତମାନଙ୍କର ସଙ୍ଗ ଲାଭ କରିଥିଲେ, ସତ୍ସଙ୍ଗ କରିଥିଲେ, କେତେ କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର କ'ଣ, ତାଙ୍କର କେତେ ବଡ଼ ଭାଗ୍ୟ ସୌଭାଗ୍ୟ, ତାଙ୍କର ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ କାଳ ପାଖାପାଖି ସେମାନେ ତାଙ୍କ ସଙ୍ଗ ଲାଭ କରିଥିଲେ। ସଙ୍ଗ ଲାଭ କରିଥିଲେ ମାନେ ସତ୍ସଙ୍ଗରେ ମାନେ କ'ଣ ହୁଏ, ଶତାଂ ପ୍ରସଙ୍ଗା ମୋ ବୀର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ବିଧୋ ଭବନ୍ତି ରୁକର୍ଣ୍ଣର ସାୟନା କଥା ତଜ୍ଜୋଷଣା ଦାସୁ ଅପବର୍ଗବର୍ମଣି ଶ୍ରଦ୍ଧାରତି ଭକ୍ତି ଅନୁପ୍ରମିଷ୍ୟତି। ଭୌତିକ ଜଗତ ହେଉଛି ପବର୍ଗ, ଅସତ୍ସଙ୍ଗରେ ସମସ୍ତେ ପବର୍ଗରେ ଗତି କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁଠି ପରିଶ୍ରମ ଫେଣ ବ୍ୟର୍ଥତା ଭୟ ଏବଂ ମୃତ୍ୟୁ ରହିଛି। କିନ୍ତୁ ଅପବର୍ଗ ଗୋଟେ ରାସ୍ତା ଅଛି, ଆମେ ସବୁ ଅପବର୍ଗ ରାସ୍ତାର ପ୍ରତୀକ, ଆମେ ସବୁ ଅପବର୍ଗ ରାସ୍ତାର ପ୍ରତୀକ, ଯେଉଁଠି ପରିଶ୍ରମ ନାହିଁ, ଫେଣ ନାହିଁ, ବ୍ୟର୍ଥତା ନାହିଁ, ଭୟ ନାହିଁ, ମୃତ୍ୟୁ ନାହିଁ, ମୃତ୍ୟୁକୁ ପାହାର ହେଇଯିବା, କେତେ ବଡ଼ କଥା, କେତେ ବଡ଼ ସୌଭାଗ୍ୟ ଏ ସତ୍ସଙ୍ଗରେ ଏସବୁ ହେବ। ତେଣୁ ବାରଣାସୀର ଲୋକମାନେ ଏହି ସୁଯୋଗ ପାଇଥିଲେ, ପ୍ରତି ଅବସ୍ଥାରେ କିଛି ନା କିଛି ରହିଛି, ସୁଖ ରହିଛି, ଦୁଃଖ ରହିଛି, ବା କିଛି କ'ଣ ପ୍ଲସ୍ ପଏଣ୍ଟ ରହିଛି, କିଛି ମାଇନସ୍ ପଏଣ୍ଟ ରହିଛି। ତେଣୁ ଏଇ ଯଦିଓ ପାଣ୍ଡବମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଚକ୍ରାନ୍ତ କରାଯାଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା କୌରମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ସେଇଟା ଗଲା। ଆମେ କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଯେଉଁ ବିରାଟ ଭୋଜି ହେଲା, ସେମାନେ ସବୁ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ପାଖାପାଖି ସତ୍ସଙ୍ଗ କରିଥିଲେ, ତାପରେ ବହୁତ ଆନନ୍ଦରେ ପ୍ରସାଦ ପାଉଛନ୍ତି। ସେହି ସମୟରେ ଜଣେ ମନର ଜଣେ ରହିଥିଲେ ଫ୍ୟାମିଲି, ଜଣେ ସିଏ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଥିଲେ, ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକ ଓ ତାଙ୍କର ପାଞ୍ଚ ପୁତ୍ର ପାଣ୍ଡବ ଭଳିମାନେ ସେମାନେ ସବୁ ରହିଥିଲେ, ଏବଂ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ସେ ଭୋଜିରେ ଯାକୁ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ, ଏବଂ ଏଇଠି ଜାଣିନାହାନ୍ତି ପାଣ୍ଡବମାନେ ଜାଣିନାହାନ୍ତି ସେଦିନ ରାତିରେ ଭୀମ କ'ଣ କରି ନିଆଁ ଲଗାଇଦେଲେ, ଦଦାହ ଶବ୍ଦ ବ୍ୟବହାର କରାଗଲା, ତାଙ୍କୁ ଜାଳିଦେଇଥିଲେ, ଜାଳିବା ପାଇଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଥିଲା। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ଜାଳି ଭୀମ କ'ଣ କଲେ ନା, ଚାରି ଭାଇ ଏବଂ ମା ପାଞ୍ଚ ଜଣଙ୍କୁ ଧରିକି ସେ ପଳାଇଲେ, ସେ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ଭିତରେ ପାଞ୍ଚ ଜଣଙ୍କୁ ଧରି ପଳାଇଲେ। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ସକାଳେ ଯେତେବେଳେ ଜଳିଲା, ଋତୁ ଦେଇ ଜଳିଲା, ସବୁ ବାରଣାସୀ ଲୋକମାନେ ଉଠିଲେ, ହେଇ ନିଆଁ ନିଆଁ ହେଉଛି, ଦେଇକିରି ଦମକଳ ଥିବ କି ନଥିବ ଯାହା ବି ହେଉ, ଲୋକମାନେ ନିଜେ ସବୁ ପାଣି ପକାଇଲେ, ସବୁ ଦେଖିଲା ବେଳକୁ କ'ଣ ହେଇଛି ନା, ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକର ମୃତ ଶରୀର ପଡ଼ିଛି ଏବଂ ପାଞ୍ଚ ଜଣ ପୁରୁଷ ଲୋକର ମୃତ ଶରୀର ପଡ଼ିଛି। ତେଣୁ ହାଲା ହେଇଗଲା ଯେ କୁନ୍ତୀ ଦେବୀ ତାଙ୍କ ପାଞ୍ଚ ପୁତ୍ର ସହିତ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି।
ଏମିତିକି ଭୀଷ୍ମଦେବ ମଧ୍ୟ କ୍ରନ୍ଦନ କରିବାକୁ ଆରମ୍ଭ କଲେ, କୌରମାନେ ମିଥ୍ୟାରେ କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଥିଲେ, ମିଥ୍ୟାରେ କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଥିଲେ, ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର ମହାରାଜ ମଧ୍ୟ କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ କ୍ରନ୍ଦନରେ ମଧ୍ୟ ତଫାତ୍ ରହିଛି। ଏମିତିକି ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ କଥା କ'ଣ କହିବା, ଭଗବାନ ନିଜେ ମଧ୍ୟ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଦ୍ୱାରକାରେ ସେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ବିବାହ ହୋଇଥିଲା, ତୃତୀୟ ବିବାହ ସତ୍ୟଭାମାଙ୍କୁ ବିବାହ କରିଥିଲେ ଏବଂ ମାନେ ଖୁବ୍ କମ୍ ସମୟ ଭିତରେ ତାଙ୍କର ବିବାହ ହୋଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ତଥାପି ସେ ଗଲେ, ସେଠି ଗଲେ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଯାଇକି ସେଠି କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଛନ୍ତି, ଭଗବାନ କ୍ରନ୍ଦନ କରୁଛନ୍ତି। ଏ ଭଗବାନଙ୍କ ଲୀଳା ଯେହେତୁ ସହଜ ନୁହଁ, ଏସବୁ ବହୁତ ବହୁତ ବିସ୍ତାର ପ୍ରସଙ୍ଗ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ଯାହା ହେଉ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ପାଣ୍ଡବମାନେ ସେଥିରୁ ଉଦ୍ଧାର ପାଇଗଲେ, ଉଦ୍ଧାର ପାଇକରି ଯାଇକରି ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନକୁ ଯାଇଛନ୍ତି। ସେହି ସମୟରେ ଏକଚକ୍ରା ସ୍ଥାନରେ ମଧ୍ୟ ସେ ପହଞ୍ଚନ୍ତି ପାଣ୍ଡବମାନେ, ଏକଚକ୍ରା ଗ୍ରାମ ଆମେ ଥରେ ଯାଇଥିଲୁ, ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ସ୍ଥଳ ସେଠି ପାଣ୍ଡବ ତାଲା ବୋଲି ରହିଛି, ଆମର ଉପେନ୍ଦ୍ର କିଶୋରବାବୁ ଯାଇଥିଲୁ, ଉପେନ୍ଦ୍ର କିଶୋରବାବୁ ରହିଛନ୍ତି, ମୁଁ କିଛି ମିଥ୍ୟା କହୁଛି ସାକ୍ଷୀ ରହିଛନ୍ତି ବି କଥା ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ମୋତେ କେତେ ଜଣ କେତେ ମିଥ୍ୟା ସବୁ କହିଦିଅନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଭଗବାନ ସବୁ ଜାଣନ୍ତି କିଏ କେତିକି ମିଥ୍ୟା କେତିକି ସତ୍ୟ, କି ଅଧର୍ମ, ଧର୍ମ ସ୍ଥାନରେ ମଧ୍ୟ ଅଧର୍ମ କାର୍ଯ୍ୟ ଚାଲିଛି। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ପାଣ୍ଡବମାନେ ସେଠି ରହିଥିଲେ, ବକାସୁରକୁ ବଧ କରିଥିଲେ ଭୀମ ସବୁ କହିକରି, ତାପରେ ଯେତେବେଳେ ଭୀମଙ୍କର ଏହିଭଳି ଭାବରେ ବକାସୁରକୁ ବଧ କଲେ ତାଙ୍କର ପ୍ରଶଂସା ହୋଇଛି ବୋଲି ସବୁ ପାଣ୍ଡବମାନେ ସେ ସ୍ଥାନ ତ୍ୟାଗ କରି ଚାଲିଗଲେ। ହଁ, ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଗଲେ ଯେଉଁ ଦ୍ରୁପଦ ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି, ଦ୍ରୁପଦଙ୍କର କନ୍ୟା ସ୍ୱୟଂବର ହେବାର ଥିଲା, ସେଇଠିକି ଯାଉଛନ୍ତି, ଏ ପଞ୍ଜାବ ସେଠୁ ଗଲେ, ପଞ୍ଜାବକୁ ଯାଇ ପହଞ୍ଚନ୍ତି। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଯେଉଁ ଦ୍ରୌପଦୀଙ୍କର ଚାଲିଛି, ସ୍ୱୟଂବର ଚାଲିଛି, ଯିଏ ସେ ଯେଉଁ ରହିଛି ତଳେ ରହିଛି, ଜଳ ରହିଛି, ଉପରେ ଚକ୍ର ରହିଛି, ଚକ୍ର ଘୁରୁଛି, ଆଉ ମାଛଟେ ରହିଛି, ସେ ମାଛକୁ ଟାର୍ଗେଟ୍ କରିବେ, ଆଖି ଦେଖିକି ନୁହଁ ସେ ବୁଲୁଛି, ହଁ ସେ ବୁଲୁଛି, ଟାର୍ଗେଟ୍ ରହିବେ, ତା ଆଖିକୁ ହେଉଛି ଟାର୍ଗେଟ୍, ହଁ କିନ୍ତୁ ଉପରକୁ ଦେଖି ନୁହଁ ତଳକୁ ଦେଖିକି, ହଁ କିଛି ପ୍ରକାର ବିଦ୍ୟା ରହିଛି, ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଅନେକ ବିଦ୍ୟା ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ବିଦ୍ୟାମାନ ଭିତରେ ରାଜା ହେଉଛି ରାଜବିଦ୍ୟା ରାଜଗୁହ୍ୟମ ପବିତ୍ରମ ନିଦମ ଉତ୍ତମ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷାବଗମନ ଧର୍ମ୍ୟ ସୁସୁଖମ କର୍ତ୍ତମବ୍ୟୟମ ଭଗବତ ଗୀତା ନବମଧ୍ୟରେ ଭଗବାନ କହିଲେ ରାଜବିଦ୍ୟା ଶ୍ରେଷ୍ଠ ବିଦ୍ୟା ହେଉଛି କ'ଣ। ହରେ କୃଷ୍ଣ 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 ହରେ ହରେ, ହରେ ରାମ ରାମ ରାମ, ହେଉଛି ରାଜବିଦ୍ୟା। ବହୁତ ସହଜରେ ଜଣେ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇପାରେ, ଛୋଟ ପିଲାଟିରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ମାତୃଗର୍ଭରେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରହ୍ଲାଦ ମହାରାଜ ରାଜବିଦ୍ୟାକୁ ଆଚରଣ କରୁଥିଲେ, ଏମିତିକି ଅନ୍ତିମ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଜାମିଳ ମୃତ୍ୟୁ ବେଡ଼ରେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ରାଜବିଦ୍ୟାକୁ ଆଚରଣ କରିଥିଲେ, ଏହିସବୁ କଥା ରହିଛି। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଅର୍ଜୁନ ଯେତେବେଳେ ସେଠି ଯାଇଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ମଧ୍ୟ ଯାଇଥିଲେ, ଏବଂ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ କହୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି, ଭାଇ ଏହି ଯେଉଁ ଦାଉଜୀ ଏ ସେ ରହିଛନ୍ତି, ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଭଳି ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି, ଯେମିତି ସେ ଜାଣିନାହାନ୍ତି ବଳରାମ, ହଁ ସତର୍କ ଦାଦା ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଭଳି ଦେଖା, କାରଣ ତା ପୂର୍ବରୁ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ପାଣ୍ଡବମାନେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି, ପାଣ୍ଡବମାନେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି, ଏବଂ ଇଏ ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ଭୀମ ଭଳି ରହିଛନ୍ତି, ନା ହଁ ଭୀମ ଭଳି ରହିଛନ୍ତି, ନା ଇଏ ଅର୍ଜୁନ ଭଳି ରହିଛନ୍ତି, ହଁ ସତର୍କ ଏଇଭଳି ଭାବେ କଥା ହେଉଛନ୍ତି, ଆଲୋଚନା ହେଉଛନ୍ତି ମହାଭାରତର କଥା। କିନ୍ତୁ ଭାଗବତରେ ସାର ଜିନିଷଟା ଦିଆଯାଇଛି, ମହାଭାରତରେ 60 ଲକ୍ଷ ଶ୍ଳୋକ ଅଛନ୍ତି, 60 ଲକ୍ଷ ଆମ ପାଇଁ କେବଳ ଲକ୍ଷ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ 60 ଲକ୍ଷ ଶ୍ଳୋକ ରହିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ଅର୍ଜୁନ ଟାର୍ଗେଟ୍କୁ ଆଚିଭ୍ କଲେ, ସେ ଦ୍ରୌପଦୀଙ୍କୁ ବିବାହ କଲେ, ପାଣ୍ଡବ ପ୍ରତିଭା ଏସବୁ କଥା ସବୁ ରହିଛି, ଆମେ ସେଥିରେ ଏତେ ଆଲୋଚନା କରିବା ନାହିଁ। ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ହେଲା, ସେତେବେଳେ ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର ଖବର ପାଇଲା ପରେ ତାଙ୍କର କ'ଣ କରିବେ, ପିଲାଦିନୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି ମାରିବା ପାଇଁ, ସେ ତାଙ୍କର ତାଙ୍କ ସେମାନେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କଲେ କ'ଣ କରିବେ, ତାଙ୍କର ସବୁ ପ୍ରକାର ଅସୁବିଧା ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି। ଭୀମକୁ ହତ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲେ ବିଷ ଲୋଡ଼ ଦେଇକରି, କିନ୍ତୁ ଭୀମ ପାଇକରି 8000 ହାତୀର ବଳ ପାଇଗଲେ, ତାଙ୍କର ଆଗରୁ ଥିଲା 2000 ହାତୀର ବଳ, ତାପରେ ଯେଉଁ ପାତାଳ ଲୋକ ଗଲେ ସେଠି ଯେଉଁ ଅମୃତ କୁଣ୍ଡକୁ ପାହାନ କଲେ, 8ଟି କୁଣ୍ଡ ପାହାନ କଲେ, 8000 ହାତୀର ବଳ ସେ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଗଲେ, 10000 ହାତୀର ବଳ ହୋଇଗଲା ତାଙ୍କର ଭୀମଙ୍କର। ଏଭଳି ଭାବରେ କୌରମାନେ ଯେତେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ, ତାଙ୍କର ବଳ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ତାଙ୍କର ଅଗ୍ରଗତି ସେମାନେ ଲାଭ କରୁଛନ୍ତି।
भगवान जहार शरण जहा जी भगवान को शरण रखी किए करें कौन रखे हरी मारे किए मारे हरी रखे किए भगवान जब रक्षा करेंगे किए कौन करता रही तेणु यही भाव में जो जाणी धूतराष्ट्र हाथ पत हाथ दे कौन करवा पिला दिन चेषा कर पारानी राज्य को विभाग विभाग मानते जहाँ भी गोटे दे पांडव मान गए मरुभूमि दे मरुभूमि दे बर्तमान से इंद्रप्रस्थ बर्तमान दिल्ली से समय मरुभूमि थी कि मरुभूमि को भगवान गोटे मरुद्यान परिणत करें भगवान पंगुमुला गिरी कौन पंगुमुला गिरी मुझे कौन करती बाहचाड़ मुख को मैं से बाहचाड़ कर भगवान तेणु मरुभूमि को मरुद्यान करदे भगवान यत्र जोगेश्वर कृष्ण यत्र पार्थ धनुर्धर तत्र श्री विजय भूति दुर्भान जो भगवान रही भक्त रही सब प्रकार ऐश्वर्य रजय विभिन्न प्रकार विभूति असाधारण शक्ति रीति ध्रुवा निश्चिंत भाव में सबुबाई रुव सब रोर निश्चिंत मत यहाँ संजय कौन जे कि दिव्य चक्षु प्राप्त होते तेणु यह भाव में देदेले गोटे मरुभूमि देदेले जोटा बर्तमान इंद्रप्रस्थ जोटाक मरुभूमि को सी इंद्रप्रस्थ कर इंद्र भाई ऐश्वर्य प्राप्त हो गले इंद्र स्वर्ग से जो ऐश्वर्य नाला से भाई भाव ऐश्वर्य प्राप्त हो गले ये मयदानव अग्निदेव एम सब खंड खांडव दहन को जो धान दाह करते सब विभिन्न कथ सब रही आम के कथा कह सत्य कथा रही युधिष्ठिर महाराज पॉइंट हो टार्गेट हो युधिष्ठिर महाराज तेणु आम एत कथ कहीपर ना कि संक्षेप सूचना दे दूचे कथा प्रसंग आसी जाऊँ तेणु आम कह उद्देश्य था मरुभूमि को सी गोटे स्वर्ग में परिणत करदे से ही भाव में विभिन्न प्रकार असुविधा सत्वे आम यदि भगवान शरण में जीवा सब असुविधा आमको बहुत साहय कर सुविधा परिणत हो शास्त्र कह जो रही विभिन्न प्रकार सब कौन विपद रही विपद न से विपद विपद से विपद विपद नुह जदि आम भगवान को स्मरण कले से ही भाव में सबकि ऐश्वर्य रही सबकि संपद रही कि संपद संपद नुह जदि आम भगवान भूलीगले हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 से कुतिदेव कहले प्रभु विपद असंतु ता विपद प्रदान करूँ कथा रही तेणु यही भाव जो समग्र पुणी राजस्व यज्ञ कले राजस्व यज्ञ कले समग्र पृथ्वी को ताकर अधीन कले से बहुत कथा रही केवल जड़े अपोज करुले जरासंध मगधर राजा मगध कहले बर्तमान बिहार जो रही जरासंध कंसर शशुर तांकर पत्नी अस्थि और प्राप्ति प्राप्ति ये दुजन पिता जरासंध केवल विरोध करते आ सब राजा मैंने युधिष्ठिर महाराज शरण जाते भाग्य धर्मराज शरण में गले समग्र पृथ्वी धर्मस्थापन भगवान आश धर्मस्थापन करेंगे अधर्म रि अधर्म चल तेणु यही भाव में भगवान कौन कले 17 थर परास्त कर किंतु 18 थर गोटे युद्ध में भगवान डरिक पलायन कले बहुत कथा रही डरिक पलायन कारण ब्राह्मण मान को सी ता पूर्व दिन सब देते बहुत खाद्य सब व्यवस्था करवस्था करते से प्रणाम कर विजयी भव विजयी भव जो कहले कहे एथरिक मुझे काली सका जी युद्ध करी जदि मुझे पराजय होगी तो तुम हत्या करी तेणु ब्राह्मण मैंने भगवान पाखु खबर दे प्रभु आपण विजय हम ताल आम मृत्यु आपन जब पराजय हम आम जीवन लाभ कर इच्छा आप हाथ में कथा तेणु भगवान से पलायन कले युद्ध पलायन कले कि पलायन कले भगवान निंदित होना नुह भगवान प्रशंसित होती जहा कले मत प्रशंसित है रजे प्रसिद्धम नवनीत चौरम गोपांगनानां चदुकूल चौरम अनेक जन्मार्जित पाप चौरम च
चौराग्रवान्यं पुरुषं नमः चर चर को के प्रशंसा करन नै कि भगवान ए चर त समझन प्रशंसा करन हे प्रभु बहुत सुंदर भाव चोरी करसन मोर हृदय को चोरी करन मोर हृदय जते पाप रहै छी सब चोरी करन हे भगवान मते कहसन मोर शरण रे आसले मु सब चोरी करन नै सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज अहम त्वां सर्व पाप व्यो मुक्ति चाहि मादुग मु चोरी करन किछ असुविधा नै सबुद्र से एक्सपर्ट कोउद्र से ए नहीं है कोउद्र से कौन होंदी सबसे सबुद्रे से ये श्रेष्ठ सबुद्रे तेनो एई बड़ी भाव रे पांडव माने जते बेले कोन हला मगध भगवान जाईकिर भगवान भीम एवं अर्जुन को नै कि गले ए जो बहुत कथा रही दशम स्कंद एटा बदे वर्णन करा जाई छी कोठी बास्तुर अध्याय वर्णन करा जाई छी जाईकिर से माने छद्मवेशर जाई छथि छद्मवेश जाईकिर तांको छथि ब्राह्मण वेशर जाई छथि कारण ये जरासंध ये विष्णु कर पूजक थिले किंतु कृष्ण को मान नथिले तेणु से ब्राह्मण वेश जाकर भाव है भीम तांको 28 दिन धरी युद्ध करी सहित हत्या कले हत्या कला समग्र पृथ्वीर सम्राट हेले राजस्व यज्ञ हला राजस्व यज्ञ हला तेणु समग्र पृथ्वीर सम्राट ही गले युधिष्ठिर महाराज तेणु तापर पांडव पांडव मान पुणी चक्रांत चलला पशा खेल पशा खेल मना कर युधिष्ठिर महाराज मना जो एल्डर जहाँ कहे धृतराष्ट्र महाराज जहाँ कहे मानवे अविचार ग्रहणीय भी कह जाए गुरुंकर आदेश बा जो माने वरिष्ठ भक्त अच्छा वरिष्ठ जनकर आदेश को अविचार ग्रहणीय तेणु ये भाव कथा तो आप जानते हैं आप कौन कहू तेणु अंतिम ये गला कौन ना 12 वर्ष वनवास गले गोटे वर्ष अज्ञातवास गले 12 वर्ष जो अज्ञा वनवास गले सुजोग मिलला पांडव मैंने सत्संग वनस्तु सात्विक वास बणरे जो मैंने रोते सत्व गुण प्राधान्य से रही ग्राम रजस उच्यते एवं द्यूत सदन इत्यादि तम गुण प्राधान्य रही कि मन निकेतन तो निर्गुण भावे भगवान मंदिर हूँ निर्गुण आम कहते सुजोग मिली ये निर्गुण स्थान बस आम भगवान सगुण कथा कहते सगुण कहले भगवान तक के गुण रही अनंत गुण रही जहाँ को गुणगान कले शेष हम ना अनुदेव भगवान को गुणगान कर गोटे मुखर नुह शहे मुखर नुह एक हजार मुखर गुणगान कर पर्यटन मत शेष हो पारना ये गुण रही भगवान आम को सौभाग्य मिलू से सब गुण विषय आम श्रवण करते बड़ भाग्य आमर कितने बड़ भाग्य यही भाव में महान व्यक्ति मैंने यू आम को सुजोग दौरान तेणु ये कहगला कौन जे जो रही बार वर्ष काल जो ऋषि मान को संग कले ऋषि मैंने पांडव मान को संग कले ना पांडव मान ऋषि मान को संग कले भगवान पार्षद माने पांडव मान भगवान पार्षद मुनि ऋषि मैंने से प्राक्टिस कर किए भी थपारती सिद्ध मुनि ऋषि थपारती कि सब भगवान पार्षद ये सुजोग मिले देखु मुनि ऋषि मैंने यही भाव में अनेक जन बीती जाऊ तपस्या करते जन सिद्धि प्राप्त हो पार कौन सिद्ध नाम भी कौन बहु सिद्ध मान भर खूब क्वचित लोक भगवान तत्व जानती तेणु पांडव मान सब संग लाभ कले मार्कंडेय ऋषि से युधिष्ठिर महाराज को रामायण कहले महाभारत कहले सब कथा प्रसंग रही भगवान कथा आलोचना हो साधु मान जो मिलित हमें कौन कहते से माने न्यूज भितर आलोचना करती ना से भगवान कथा आलोचना करती मच्चित मत प्राण बोधयंत परस्परम कथयंत मांग तुष्यंती चर मच्ची चर भगवान कथार चली जाए राति पाई जाए से जानपरती ना समय तेणु यही भाव में 12 वर्ष काल साधु मान संग कले तेणु 12 वर्ष जो होगा गोटे अज्ञात वर्ष आरंभ हो दुर्योधन सब प्रकार जिते गोईंदा थे समस्त लगे देख कुआडे गले पांडव अज्ञात वास धरा पड़े पुणी 12 वर्ष वनवास जी ये भाव में व्यवस्था रही
किंतु गोटे घटना हो गला जे पांडव माने एही बोल भाव जाउतबा समय रे गोटे थरो ए कथा हमर अपन नाम दिखा संक्षेप कहि दवा जने ऋषि कोन करथले अरणी काठ रहिछि जेउटा को हमर महाराज सिंह कथा कहउथले काठ को रगड़ किरी अग्नि बाहरिबो सेही बोल भाव रे एही भगवान को मंत्र माध्यम रे भगवान आविर्भाव हेबे तेणु यह भाव में करूला बेले गोटे मृग आसिक नहींगला हरण काठ नहींगला तेणु से धाई धाई तापत धाई दूसरे सब समय सौभाग्य उदय है पांडव मैंने से पहुँचीगले तेणु पांडव मैंने कहे आप रुहतु आम से व्यवस्था करें धाइले द्रौपदी को सहित किंतु ये हूँ धर्मरा मैंने ये कौन है कि भगवान व्यवस्था एमती से कड़े उठगले कि द्रौपदी को बहुत तृषा है तेणु से शोष करने आम भागवत आरंभ हो तृषारु जहाँ तृषा रही भागवत श्रवण करने भगवत धाम को जीवे जो मान तृषा आसी ना से पृथ्वी जगत रही अनेक जन बीती जीव तर जो मान तृषा भागवत कथा शुणापी भगवान कथा ये शुणुना से मैंने दान कर जो भाई भाव में परीक्षित महाराज श्रवण श्रवण करान कर पिबंतम तन मुखाम च्युतम हरि कथामुतम पान करुचे जो मान भागवत कथा श्रवण करने तृषा आसूस निश्चिंत भाव भगवत धाम को जीवे ये कौन सन्देह ना कि भगवान आम से दिन कही सम एव ही केवलम भगवान कथा शुणापी आग्रह आसूना तृषा तो अड़ा कथा आग्रह आसूना से केवल श्रम तेणु जाइ भाव में रही घटनाटी है कौन तृषा जो आसला जो गले जण जण कर गले पा आने जलाशय रही जलाशय सहदेव गले नकुल गले अर्जुन गले भीम गले युधिष्ठिर महाराज गले आगे फेर ना युधिष्ठिर महाराज देखु चारि भाई मृत्युवरण कर जलाशय आश्चर्य हो गले कि साधारण व्यक्ति कहते हैं सब तेणु ताक तृषा रही ये तृषा आम कथा शुणा माध्यम भगवान कथा प्रति आम तृषा जाग्रत हे तो कथा शुणी भगवान कथा शुणा मात्रे भगवान कथा प्रति आम तृषा जाग्रत हे आम तृषा आसूना तृषा आसूना कहीं आम तार स्वाद को अनुभव करना स्वाद को जो अनुभव करवा से कह आहुत आहुत वयम तू न वितृप्याम उत्तम श्लोक विक्रमे जुणता रस ज्ञान साधु साधु पदे पदे जो मैंने उन्नत भक्त से मैंने के तृप्ति पाई ना अने देखिए टाइम है के शीघ्र सर तृषा आसी ना तेणु यही भाव में जो भगवान कथा रही युधिष्ठ महाराज तृषा हो जलपान करने बस यक्ष कहले ये जलाशय हूँ मोर तुम्हें मोर अनुमति नई सब चारि भाई तुम मृत्युवरण करमें जदि से भाव कर तुम्हार अवस्था से हम धर्मराज बहुत संवाद रही बहुत संवाद रही किंतु आमर कथा प्रसंग रही जाऊे छंदी जाऊँ कथा प्रसंग में कही पारना संक्षेप कहले मत अन्य भल लगे ना विस्तार भाव कहले आम समय होना भितर आम गोटे एडजस्टमेंट करा पड़ो तेणु ये भाव में रही युधिष्ठिर महाराज सब तर संवाद बहुत महाभारत प्रसिद्ध रही क पंथा क सुखी ये विभिन्न प्रकार प्रश्न रही युधिष्ठिर महाराज धर्मराज तार सब उत्तर देखते यही भाव आपड़ जानते से कथा आम कहना कथा कथा कौन कह खाली गोटे कथा प्रश्न उत्तर दे कंथा कौटा कौटा रास्ता कथा कौन तर्क प्रतिष्ठ सुतय विभिन्न नाश ऋषि जस्य मतंग भिन्नम धर्म से तत्व निहित गुहाया महाजन जन गत पंथा ये हूँ पंथा महाजन मान जो पंथा को निर्णय करईटा हूँ पंथा ना अन्य कौन सी उपाय रे आम जापर ना तर्क मध्यम कौन सी उपाय रे आम जापर ना महाजनगत सपंथा आमर ये पंथा हूँ महाजन मान पंथा महाजन मान पंथा को आम अन्वेषण करुचे अनुसरण करुचे अन्वेषण न पंथा रही आम केवल अनुसरण करुचे से पंथार आम चलुचे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम
आमे जो चलची ए कहि गिरि ता परे सब ताको पांडव माने सब उद्धार पाइले ए सब करे से जो धर्मराज धर्मराज परीक्षा नउतिले तेनो से तांको कृपा कले युद्धमय से विराट राज्य रहिले धर्मराज रहिले पांडव भाई रहिले एवं दुर्योधनकर एबडी भाव रहिले छतम बेस रहिले आ केही जान दुर्योधन समस्त गोविंदा विभाग फेल फेल मारि गला बिन लैंडन भी जंदी मारला कहीं अमेरिका सरकार गोविंदा विभाग खोज के पाइले सारा पृथ्वी खोज गेले से माने बिन लैंडन कोट रहिछे तापर जानले ए पाकिस्तान रहिछे ए करले किंतु जो दुर्योधनकर गोविंदा विभाग फेल मारि गला से जानला बल को समय चली जाइतला ओ तथिला गोटे वर्ष पार हो जाइतला ए सब कथा रहिछे दारु एबिल भाग रे तांकू भगवान आसिले विराट राज्य रे आलोचना हला कौन करा दिबो वर्तमान समय आसला युद्ध करा दिबो ना शांति करा दिबो पांडव मान देखो युद्ध धर्मराज पांडव मान को समस्त सेई बड़ी भाव समस्त विरुद्ध रे पिला दिन तांक लागी गिरी ए पर्यंत पाखा पाखी तांको वयस हे जाईतिला केते 65 60 65 वर्ष तांको हे जाईतिला सेई समय रो कथा युधिष्ठिर महाराज को पाखापाखि से बयस हम कारण जो युद्ध हम युधिष्ठिर महाराज बयस 90 वर्ष टी कम ए गोटे वर्ष अधिका भगवान बयस था 90 वर्ष पर सांगे सांगे युद्ध हम महाभारत युद्ध हम तेणु ये भाव भगवान गले शांति प्रस्ताव नहीं गले शांति प्रस्ताव नहीं गले भगवान कहले इस बहुत प्रसंग रही है आम कौन कह तेणु शांति प्रस्ताव क्या कौन दुर्योधन कौन ए मोर समुदे विराट बड़ आयोजन कर बहुत बड़ खाद्य प्रसाद व्यवस्था कर खायाप मुआड़ घिने आसवा जदि न आसिले रेडी कर रख बांधापी सब प्रकार व्यवस्था कर भगवान को पांडव मान विरुद्ध करने सब प्रकार व्यवस्था कर किंतु भगवान और भक्त केवल सेपरेट हो पारे ना आम भक्त कथा कहे मैंने भगवान कथा आसव भगवान कथा कहे मैंने भक्त कथा आसव तेणु ये सब बहुत प्रसंग रही भगवान कहले देख समग्र पृथ्वी होकर ना से पारना आँ अच्छी ना अधा दि ना से पारना आँ अच्छी ना पांच खंड ग्राम दि सीटा हो पारना आउ कौन हाँ पांच खंड ग्राम कौन सूच्यग्र मेदिनी मुझे देवी ना ये भाव दुर्योधन कहले तेणु भगवान युद्ध घोषणा कर चली आसे तेणु युद्ध जो आरंभ है आपने सब जान युद्ध कथा कौन कह युद्ध धर्मराज कथा खाली कह युद्ध कथा अर्जुन कथा तो रही अर्जुन युद्ध कले ना अर्जुन मोह आसीगला अर्जुन मोह आसीगला धर्मराज शोक आसब आम ये आम कथा विश्राम दे बहुत कथा रही खाली अंतिम विषय टी सूचना दे कि कथा विश्राम देवा तेणु यही भाव में भगवान जो भगवद गीता कहले अर्जुन मोह दूर है नष्ट मोह स्थिति लब्ध साधा में अच्छे तो मोर मोह दूर हो गला किंतु महाभारत जो युद्ध आरंभ है कहते धर्मराज मत धर्म को जान पार ना यहाँ हूँ गोटे कथा जोड़े कथा हूँ 10 दिन धरी युद्ध चलला भीष्मदेव सरस्वती जारे शायित हेले द्रोण आसिले सेनापति होकरी द्रोण को कथा है द्रोणाचार्य हाथ में अस्त्र रही मैंने कहीं तक परास्त करें ना कि द्रुपद महाराज यज्ञ उत्पन्न कर जो द्रौपदी एवं दुष्टदुम्न दुष्टदुम्न तक हत्या करेंगे किमी हत्या करेंगे तेणु कथा है द्रोणाचार्य कहतु जे सीए जो युधिष्ठिर महाराज कहतु जो पुत्र मृत्युवरण कर अच्छा हत भीम कौन कले अर्जुन धर्मराज राजी हेले ना तेणु व्यवस्था करागला गोटे हाथी नाम थी अश्वत्थामा आम गंधर जो शिशुम स्वयं स्वयं महाराज कहते सुंदर गंधर मृत रही कथा से कह ना भाव में भीम हत्या करी हाथी कुंजर हत्या करी घोषणा कले अश्वत्थामा हत किंतु द्रोणाचार्य ग्रहण कले ना युधिष्ठिर महाराज जो कहगला युधिष्ठिर महाराज मना करदे ना मुझे कहना तेणु गोटे कंडीशन राजी हेले तेणु से कौन कंडीशन ना अश्वत्थामा हत नरे बा कुंजरे
ବାହା କୁଞ୍ଜରେ କହିବାରୁ ଭଗବାନ ସଂକୁଟି ଦେଲେ ଆମର କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା ଭଗବାନ ଯାହା କହିବେ ସେଇଟା ଗ୍ରହଣ କରାଯିବ ସେଠି ହିସାବ କରାଯିବ ନାହିଁ ଏଇଟା ଅଧର୍ମ ବା ଧର୍ମ ଯେଉଁଟା ଭଗବାନଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କରାଯାଉଛି ସେଇଟା ଅଧର୍ମ ଏ ପୁରାଣରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ଭଗବାନ ନିମିତ୍ତ ଯଦି ପାପ କରାଯାଏ ସେଇଟା ପୁଣ୍ୟରେ ପରିବର୍ତ୍ତିତ ହୁଏ ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ସବୁ କଥା ରହିଛି ଅନ୍ତିମ କଥା ଆମେ କହିବା ଯେତେବେଳେ ମହାରାଜ ଧର୍ମରାଜ ଯୁଦ୍ଧ ସରିଗଲା ସେହି ସମୟର କଥା ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଧର୍ମରାଜଙ୍କୁ ଶୋକ ଆସିଲା ଶୋକ ମୋହ ଭୟ ଏ ତିନୋଟି ହେଉଛି ଭବରୋଗର କାରଣ ଭାଗବତ ଆରମ୍ଭରେ ସେଟା କୁହାଯ ଯସ୍ୟାଂ ବୈଶ୍ୱ ମାଣାୟାମ କୃଷ୍ଣେ ପରମ ପୁରୁଷେ ଭକ୍ତି ରୁତ୍ପଦେତ କୁଂସ ଶୋକ ମୋହ ଭୟାବହା ଏ ଭାଗବତଙ୍କୁ କେବଳ ଶ୍ରବଣ କରିବା ମାତ୍ରକେ ଏ ଶୋକ ମୋହ ଭୟ ଚାଲିଯିବ ଇଏ ହେଉଛି ମୁଖ୍ୟ ଫଳ ନୁହଁ ମୁଖ୍ୟ ଫଳ ହେଉଛି କୃଷ୍ଣ ପ୍ରେମ ଲାଭ କରିବେ କିନ୍ତୁ ଗୌଣ ଫଳ ହେଉଛି ଶୋକ ମୋହ ଭୟ ଚାଲିଯିବ ଏ ମୋହ ଦୂର ହେଲା ଭଗବାନ ସବୁ କହିଲେ ଭଗବତ ଗୀତାର ଜ୍ଞାନ ଦେଲେ ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ସମଗ୍ର ପୃଥିବୀବାସୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଜ୍ଞାନ ଦିଆଯାଇଛି ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମଗ୍ର ପୃଥିବୀରେ ଯଦିଓ ଶ୍ରୀ ଭଗବତ ଗୀତା ରହିଥିଲା କିନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁପାଦ ମହାରାଜ ଆସିକରି ସେ ଭଗବତ ଗୀତାର ଜ୍ଞାନକୁ ସ୍ଥାପନ କଲେ ଆଜି ସାରା ପୃଥିବୀର ଲୋକମାନେ ଏ ଭଗବତ ଗୀତାର ଜ୍ଞାନ ଗ୍ରହଣ କରିକି ଭଗବାନଙ୍କ ଶରଣରେ ଯାଉଛନ୍ତି ହରେ କୃଷ୍ଣ ହରେ କୃଷ୍ଣ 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 ହରେ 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 ରାମ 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 ଏବଂ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଶୋକ ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଭାବୁଥିଲି ଏଇ କଥାଟି କହିବା ପାଇଁ କିନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭରୁ ହେଇକିରି ଡେରି ହେଇଗଲା ଯାହା ହଉ ଶୋକ ଯେତେ ଭଗବାନ ଯେତେ ଜ୍ଞାନ ଦେଲେ ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଶୋକ ଦୂର ହେଲା ନାହିଁ ଏବଂ ଭୀଷ୍ମଦେବ କ'ଣ ଆମର ରହିଛନ୍ତି କ'ଣ ବ୍ୟାସଦେବ ବିଭିନ୍ନ ମନୁଷ୍ୟମାନେ ସବୁ ଜ୍ଞାନ ଦେଲେ କିନ୍ତୁ ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଶୋକ ବଢି କମିବା ପରିବର୍ତ୍ତେ ବଢି ବଢି କରି ଚାଲିଲା ଏଭଳି ରହିଛି ତେଣୁ ଅନ୍ତିମରେ ଭଗବାନ କହି କାରଣ ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଭଗବାନ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ତେଣୁ ସେମାନେ ଗଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ କୁରୁକ୍ଷେତ୍ରରେ ରହିଛନ୍ତି ଭୀଷ୍ମଦେବ 58 ଦିନ ଧରି ରହିଥିଲେ ସେ ସରସଜ୍ୟାରେ ତେଣୁ ସବୁ ପାଣ୍ଡବମାନେ ଏବଂ ମୁନି ଋଷିମାନେ ଯାଇ ସେଠି ପହଞ୍ଚିଲେ କୁରୁକ୍ଷେତ୍ରରେ ଏଠି ଭୀଷ୍ମଦେବ ଏଇ ଜ୍ଞାନ ଧର୍ମ ଉପଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ମହାଭାରତର ଶାନ୍ତି ପର୍ବରେ ବିଶ୍ୱ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ରାଜଧର୍ମ ଦାନ ଧର୍ମ ସ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମ ଭାଗବତ ଧର୍ମ ସମାସ ବ୍ୟାସ ଜଗତ ବିସ୍ତାର ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ ଯାହା ଶୁଣିକରି ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜଙ୍କ ଶୋକ ଦୂର ହେଲା ଏହିଭଳି ଭାବରେ ରାଜ୍ୟଶାସନ ଯେଉଁ କଲେ ରାଜ୍ୟଶାସନ କଥା କ'ଣ କହିବା ଇଏ ହେଉଛି କୃଷ୍ଣଙ୍କର ରାଜ୍ୟ ଭଗବାନଙ୍କ ରାଜ୍ୟ ଇଏ ଏଭଳି ଭାବ ରହିଛି ଲୋକମାନେ କୌଣସି କାହାର ମନ ଦୁଃଖ ନଥିଲା ନା ଯେମିତି ରାମ ରାଜ୍ୟରେ ଯାହା ଥିଲା ଅବସ୍ଥା ସେହି ରାଜ୍ୟ ଭାଗବତ ପ୍ରଥମ ସ୍କନ୍ଧ ଦଶମ ଅଧ୍ୟାୟରେ ସବୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ସେହିଭଳି ବି ରାଜ୍ୟ ଥିଲା ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ କଥା କ'ଣ ଅନ୍ୟ କଥା କ'ଣ କହିବା ଖାଲି ଗୋଟିଏ ଶ୍ଳୋକରେ ଆମେ ତା'ର କହିବା କୌଣସି ଲୋକଙ୍କର କୌଣସି କ'ଣ କରୋନା ନଥିଲା ସେତେବେଳେ କୌଣସି ବ୍ୟାଧି ନଥିଲା କରୋନା କ'ଣ କୌଣସି ବ୍ୟାଧି ନଥିଲା ନାଧି କୌଣସି ମନସ୍ତାପ ମଧ୍ୟ ନଥିଲା ନାଧୟୋ ବ୍ୟାଧୟୋ କ୍ଲେଶ ଦୈବ ଭୂତାତ୍ମ ହେତବ ଅଜାତ ଶତ୍ରୁ ଅଭବନ ଜନ୍ତୁନାଂ ରାଗି କରିଛି ଲୋକମାନେ କେତେ ଆନନ୍ଦରେ ଥିଲେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏବଂ ପ୍ରଜାମାନେ ସେତେବେଳେ ଯେ ଆନନ୍ଦରେ ଥିଲେ ଭଗବାନ ରାମ ରାଜ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଆନନ୍ଦରେ ଥିଲେ ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦୁଃଖରେ ରହିବା ତାହା ନୁହଁ କୌଣସି ନାଦି ବ୍ୟାଧି ଆଦି ବ୍ୟାଧି କ୍ଲେଶ କୌଣସି ନଥିଲା ଦୈବ ଭୂତାତ୍ମା ହେତେବେ ତିତାଭାବ କେଉଁ ନଥିଲା ଲୋକମାନେ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଆନନ୍ଦରେ ଥିଲେ ଏବଂ ପ୍ରଭୁପାଦ ମହାରାଜ କହିଛନ୍ତି ଦି ସେମ୍ ରାମ ଆଣ୍ଡ ସେମ୍ କୃଷ୍ଣ ଆର୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦି ସେ ଜକଳି ଇନ୍ ଦ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ଦେୟାର ନେମ୍ ତାଙ୍କ ନାମରେ ସେ ରାମ ରହିଛନ୍ତି ସେ କୃଷ୍ଣ ରହିଛନ୍ତି ଆମେ ଯଦି ନାମର ଆଶ୍ରୟ ନେବା ଆମେ ମହାନ ମଧ୍ୟ ସେହିଭଳି ଭାବରେ ଆନନ୍ଦରେ ରହିବା ତେଣୁ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ରାଜ୍ୟଶାସନ କଥା ରହିଛି ତାପରେ 35 ବର୍ଷ କାଳ ରାଜ୍ୟଶାସନ କଲେ ଏବଂ ଭଗବାନ ମଧ୍ୟ 35 ବର୍ଷ କାଳ ସେଠି ରହିଲେ ଦରକାର ତାଙ୍କ ଲୀଳା କଲେ ତାପରେ ସେ ସ୍ୱଧାମକୁ ଚାଲିଗଲେ ଚାଲିଗଲେ ଏ କଥା ଅର୍ଜୁନ ଆସି ଖବର ଦେଉଛନ୍ତି ସଂସ୍ଥାଙ୍କ ପାଣ୍ଡିପୁତ୍ରାଣ ଅନ୍ତିମ ସମୟ କଥା ଆରମ୍ଭରୁ ଅନ୍ତିମ ମୁଣ୍ଡି ମାରିଦେବା ଆଉ କାହିଁକି ଅଧାର ରଖିବା ପାଞ୍ଚ ମିନିଟ୍ ଡେରି ହେବ ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଏ କଥା ଅର୍ଜୁନ ଯାଇଥିଲେ ଦ୍ୱାରକାକୁ ବହୁତ ଘଟଣା ରହିଛି ଅର୍ଜୁନ ଆସିକରି ଦୁଃଖ ପ୍ରକାଶ କରୁ ଭାଗବତ ପ୍ରଥମ ସ୍କନ୍ଧ 14 ଅଧ୍ୟାୟରେ ସବୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ଯୁଧିଷ୍ଠିର ମହାରାଜ ଭୀମଙ୍କୁ ପଚାରୁଛନ୍ତି
कौन कचिन कचिन गोविंदो सुख मास्ते सुवृत गोविंद कौन सुख रचना विभिन्न प्रकार सब अपशकुन देखा जाऊला यही भाव में भीम सहित कथा होता बेले अर्जुन आसी पहुँचीगले अर्जुन देखी युधिष्ठिर महाराज आहुरी शोक बढ़ीगला अर्जुन कौन तुम रही तुम अर्जुन तो ना किए चिन्ह पारना अर्जुन को अवस्था एभली रही तेणु अर्जुन कह कौन कह भाई वंचित हम महाराज हरिणा बंधुरूपेण जेन मे अपौत तेज देव विस्मापर महत अर्जुन जो शक्ति प्राप्त होते भगवान ठारू शक्ति कड़े चलीगला एमती अर्जुन भगवान चल जावापर राणी मान को आणिक आसुच्च बाटे जो गोपाल बालक आसिक लाठी देखे गांडीवधन परास्त करदे अर्जुन को यही कौन है कह भगवान चली जाइन एक आगुरी सूचना दि जाइला किंतु यू मानने जो रही भागवत प्रथम स्कंद 13 अध्याय विदुर मत आदुर मत आसिक खाली सूचना देते मैंने खाली संक्षेपर कहीदे इनडायरेक्टली कही डायरेक्टली कही ना नारद मुनि प्रथम स्कंद 13 अध्याय देखा युधिष्ठिर महाराज शोक ये बहुत कथा थी आम चिंता करी सब संभव है ना तेनाली प्रथम स्कंद 13 अध्याय देखिए एक सब रही नारद मुनि बहुत उपदेश देवे युधिष्ठिर महाराज शोक को दूर करेंगे एवं युधिष्ठिर महाराज जदिओ पांडव मानने कौन धृतराष्ट्र महाराज पिला दिन हत्या करने सब प्रकार व्यवस्था करुले कि राजा समग्र पृथ्वी सम्राट है सबुदिन जादधौत कर प्रणाम करुले ये सब कथा रही भागवत प्रथम स्कंद 13 अध्याय वर्णना कर अजात शत्रु से युधिष्ठिर महाराज को कहा जाए अजात शत्रु पिलादिन विरुद्ध में बहुत प्रकार शत्रु थे से क्या शत्रु भी ग्रहण करजात शत्रु एवं दुर्योधन को से दुर्योधन भी कौन सुजोधन भी कहते महान व्यक्तित्व युधिष्ठिर महाराज युधिष्ठिर महाराज कथा कहले गोटे सप्ताह लगे ये जो पॉइंट रही भागवत बोधे आम के कही नु चिंता करूँ कथा जाऊ यह भाव में जो शुणीदे भगवान नहांती पृथा बा कुंतीदेवी शुणिले से समय अर्जुन जो कहले भगवान नहांती से समय कुंतीदेवी शुणा मात्र के शरीर त्याग करदे वीर दशम दशा को प्राप्त हेले से कुंतीदेवी एवं युधिष्ठिर महाराज मध्य मौन हो गले तेणु तांकर पौत्र परीक्षित को राज्य शासन देक राज्यभार देक से चलने यही भाव जड़ भड़ी हो गले सी आ कि कथा कहले ना सब रहीकि पांडव मैंने अनुसरण कले अन्य चारि भाई द्रौपदी सुभद्रा एम सब अनुसरण कले भाव अंतिम तो कथा रही गोटे कथा रही खाली गोटे कथा कहीं शेष करवा ये कथा रही महाभारत सब चढ़ी पड़े माने नुह जो से सिद्धि पाई ना पांडव मान कथा कौन कह महाभारत युद्ध में 18 अक्षौणी सैन्य थे किंतु समस्ते भगवत धाम प्राप्त होती आ भगवान पार्षद मान आए सब जाऊँ शिक्षा रही शिक्षा किंतु गोटे कुकुर जागर धर्मराज सागर धर्मराज कुकुर हो जाऊँगी तेणु स्वर्ग को जो पहुँचे कह जाए स्वर्ग को जाऊँ महाभारत जो स्वर्ग कह प्रकृत यहाँ वैकुंठ लोक स्वर्ग भी कहुई तेनाली समस्त भगवत धाम को जाणु ये स्वर्ग मत जा स्वर्ग लोक देखे कि जो गले नर्क देकर गले कहीं ना जो कंडीशन रे भगवान कथ राजी हेले नरेबा कुंजरे से नर्क देखी गले नर्कर लोक मैंने जब देखुए नर्कर जंत्रणा युधिष्ठिर महाराज ये सब कथा बहुत रही जानू यह भाव में स्वर्ग में पहुँची गले अलाउ करागला गोटे कंडीशन रे ए कुकुर अलाउ ना डग्स आर नॉट अलाउड डग्स आर नॉट अलाउड तेणु युधिष्ठिर महाराज कहे जदि कुकुर अलाउ ना तो मुझे जीवन ना तेणु तापर ये परीक्षा अंतिम समय पर्यटन परीक्षा भक्त जीवन में यह परीक्षा आसो परीक्षा आसो सब समय परीक्षा आसो तेणु परीक्षा रे आम फेल हेले पास हेले आम सब जापर परीक्षा सब सब धर्मराज निजे कुकुर बेस आसते परीक्षा नौले
Sehingga bahagare, ama jiwan re, aram baru kerja siapa perjanda, perikhaya rahitji. Perikhaya re, ame pas kerja itu malah kata bapak dham. Failan madya, itu malah kata kerap kata nu, malah kata. Failan, antima samar kata kauji. Bater madya, majre bahu dibin prakar perikhaya rahitji. Kini perikhaya re failan, kiki pas kala ame jani periwa. Kemudian jani periwa. Perikhaya re failan, kiki pas kala kemudian jani periwa. Nama Bhagawan kau smaran asli kini nai. Satyanukampam susamikyamana dhunjana evat makutam vipakam rudvaga kurvir vidasan namaste jivita jo mukti padesadaya bhaga. Ini parikya. Bhagavan, Brahma, Bhagavatam dasam skanda 14 adhyayare kahichanti. Ini bahut gurutvapurna nama pai. Amar parikya sabule ami parikya douche. Every day, every night, every time. Sebab periksa doa je, kendo bipadar padi le, jadi Bhagawan buli galle, sini janiwa amar fair le galle. Kendo bipadar padi jadi Bhagawan tu soran asli janiwa pas galle. Egoli bahagre, antima murta re, jadi Bhagawan smaran asli lah, tanam Bhagawan prapta hawa. Kendo tetapi jadi sesi amar smaran nahlah, orang tu percaya tu kahu, adati sudha peda yoga cerita mangsa, apapun yoga sanjiding kan gati Krishna gacchati. Jadi amar yoga sanjidi prapta hi kalle nahi, thala amar kauan gati hawa. Bhagavad Gita sastra dhara Bhagavan kai sandhi. Semane nahi kalyan kut kastin duga ting thah tu gacchati. Prapta puni kut tang lokan sutta sastuti sama. Unnat loka mangal semane bahu barsha kala tang sujog diya jiwa. Ebong puni tare suchinang samatang ghe yoga kastra bijayate. Ame prakrutir yoga prastha, ame sun yoga prastha, yoga siddhi prapta hi nathivaru, ei sthan ku asiche. Bhagavad Gita dutiya adhyaya re Bhagavan kahichanti. Yadate moha kalilam buddhir vati tarisati tadagantasya nirvedam svatavyasa sutasyata. Ame purva janmare siddhi labh karinathile seithinahi ei sujog ame prapta hoiche bhakti margu asiche. Nahale bhakti margu samata asiparibe nahi. Itu juga mana serious student, semane ini jangan mereka prapta ini, jadi Bhagavan Maharaj kandi go back to God in this very time. Amar siswan guru pun tuh semaruh tuh kita kandi. Jangan ini beri bahaya re, amar bos samar pun dasun negeri, adika negeri sih jangan tuh kemana pertanyaan kunci. Jangan amar kata kita bisa ambil aja. Siswan Maharaj ki, jaya Dharma Raj ki, sila Bhagavan Maharaj ki, samar tuh Dharma Raj. Shri Guru Dev ki Dai Gopamande Jai Shri Guru Pada Aya, narka dekir gale Rajyele na? Conditioner Rajyele? Conditioner Rajyele? Kahele nareba kunjar kahevar se Rajyele? Teku ajae Ye parikya amupai sikhya, ita amupai sikhya नरको जाई ना नरको देख रही है सर गुरु प्रभु टिके इपड़े देखे जगन्नाथ मुट्ठी के देखे जगन्नाथ मुट्ठी के